आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आईटेल फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम ठीक कैसे करें। तो अगर आपके आईटेल फ़ोन में साउंड नहीं आ रहा है तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करें। तो इसके लिए आईटेल फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करिए। सेटिंग में नीचे आइए, साउंड एंड वाइब्रेशन आएगा, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पे आएंगे तो अब ये नीचे मीडिया वॉल्यूम आएगा, रिंग वॉल्यूम आएगा, अलार्म वॉल्यूम, नोटिफिकेशन वॉल्यूम आएगा। अगर इनमें से कोई आपका वॉल्यूम कम है तो इसे फुल करिए इस तरीके से। ऊपर ये DND आएगा, इस पर क्लिक करिए। ये ऑन है तो इसे बंद करिए, बैक आइए। तो ये सारे वॉल्यूम यहाँ से फुल होने के बाद बैक आइए। बैक आने पर अब सेटिंग में नीचे आइए। नीचे आएंगे तो ये सिस्टम आएगा, सिस्टम पे क्लिक करिए। ऊपर ये सिस्टम अपडेट पे क्लिक करिए। ऑनलाइन अपडेट पे नीचे क्लिक करिए, चेक करिए अगर आपके फ़ोन में कोई अपडेट आया है तो फ़ोन को अपडेट करिए। कोई अपडेट नहीं आया है तो ये अप टू डेट आएगा, तो बैक आइए। अब सेटिंग में नीचे सिस्टम में आएंगे तो रीसेट फ़ोन आएगा, रीसेट फ़ोन पे क्लिक करिए। यहाँ पे आएगा रीसेट वाईफाई सेटिंग्स ऐप प्रेफरेंसेस, इसके नीचे रीसेट कैलिब्रेशन पैरामीटर्स आएगा, इस पे क्लिक करिए। नीचे ओके आएगा, ओके पे क्लिक करिए। तो ये करने से कोई डेटा डिलीट रीसेट नहीं होता है, तो आप ये सेटिंग्स रीसेट करिए। ओके पे क्लिक करिए। ओके करेंगे तो आपका फ़ोन एक बार रिबूट होगा, बंद होकर ऑन होगा। तो ये सेटिंग्स अप्लाई करिए। उसके बाद अब चेक करिए आपके आईटेल फ़ोन में साउंड आ रहा है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।